आज बात करते हैं जेब्रा के बारे में। जेब्रा एक अफ्रीकी जानवर है जो घोड़े और गधों के निकटतम रिश्तेदार है और यह लगभग 4-5 मिलियन साल पहले विकसित हुए। जेब्रा की 3 प्रजातियां हैं, जैसे प्लेन जेब्रा, ग्रेवी का जेब्रा और माउंटेन जेब्रा। उनकी काली सफेद धारियां उन्हें छलावरण, कीड़ों से सुरक्षा और तापमान नियंत्रण में मदद करती है। जेब्रा अफ्रीका के घास के मैदानों और पहाड़ियों में रहते हैं। इनकी कुछ प्रजातियां संकट में हैं, जैसे ग्रेवी का जेब्रा। इनके आवास छिनते जा रहे और नियमित शिकार से इनकी प्रजाति संकट में है।